चलो भाई, जैसे आप देख सकते हैं हमारे से वहाँ काटने भारी बारिश होने की वजह से ट्रैक्टर भी आए थे, वहाँ से नहीं काट पाया था, ट्रैक्टर से नहीं कर पा रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये है नदी में, और ये ऐसी, और ये सूरज भाई मछली मार रहे हैं, सोच रहे हैं मछली मार के ले जाएँ घर, बच्चों को खिलाएँगे, काम तो नहीं हो पाया। तो ये खेत की हालत देख सकते हैं, खाली ट्रैक्टर मुश्किल निकल रहा है इसमें। पापा से हम बोल रहे हैं घर चल रहे हैं, कोई बात नहीं है, गाड़ियों का तेल दे देंगे। पापा हमारे नहीं मान रहे, कह रहे हैं हाथ से काटेंगे। अब हाथ से कैसे काटेंगे, मेरे ट्रैक्टर से खींच पाएगा तो हाथ से कैसे खींचेगा।